नीलू अपनी बहन बुलबुल के जन्मदिन के लिए केक लेने के लिए केक शॉप गई थी। वहां से केक लेकर वह अपनी बाइक से घर लौट रही थी। रास्ते में तभी नीलू को अचानक कुछ अजीब सा महसूस हुआ। उसने आगे झांक कर देखा, वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन बिना ड्राइवर के तेजी से पटरी पर दौड़ रही थी। नीलू को तुरंत शक हुआ कि कुछ गड़बड़ है। उसने झट से अपनी बाइक मोड़ी और ट्रेन का पीछा करने लगी। थोड़ी दूर जाकर वह ट्रेन के पास पहुंची और चलती ट्रेन पर कूद गई। अंदर देखा तो सभी यात्री बेखबर बैठे थे, किसी को कुछ पता ही नहीं था। नीलू तेजी से डिब्बों के बीच से होती हुई सीधे इंजन के कैबिन तक पहुंची। वहां ड्राइवर कहीं दिखाई नहीं दिया। फिर उसने देखा कि ड्राइवर गलती से बाथरूम में बंद हो गया था। नीलू ने बिना वक्त गंवाए तुरंत इमरजेंसी ब्रेक लगाया। तेज आवाज के साथ ट्रेन धीरे धीरे रुक गई और सैकड़ों यात्रियों की जान बच गई। लेकिन अफसोस, इतनी बहादुरी